नमस्ते बच्चों, आज हम देखेंगे कैसे एक ज्वालामुखी फटता है, यानी वॉल्केनो इरप्शन। ज्वालामुखी के अंदर गर्म पिघला हुआ पत्थर होता है जिसे मैग्मा कहते हैं। जब यह बाहर निकलता है तो लावा कहलाता है। इरप्शन से पहले वॉल्केनो के आसपास धुआं, भूकंप और गड़गड़ाहट शुरू हो जाती है। जानवर भागने लगते हैं और साइंटिस्ट इंस्ट्रूमेंट्स बीप करने लगते हैं। देखो, जब दबाव बहुत बढ़ जाता है, ज्वालामुखी फटता है और लावा, राख और गैसें बाहर निकलते हैं। इरप्शन के बाद जमीन बदल जाती है, नई मिट्टी और पहाड़ बनते हैं। हमेशा वॉल्केनो के पास सुरक्षा नियमों का पालन करो। तो बच्चों, आज आपने सीखा वॉल्केनो कैसे इरप्ट करता है, मैग्मा और लावा क्या होते हैं, और इरप्शन के बाद क्या चेंजेस आते हैं। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।